तो ये हमारा रेंट पे एसी लगा हुआ है। अभी हम आए हैं, इसमें लीकेज है इंडोर में, इस साइड में लीकेज थी इस वाले बैंड पे, बाकी में और एक्स्ट्रा मैंने मार दी ताकि लीकेज की कोई और प्रॉब्लम ना आए। ब्रीजिंग करने के बाद दोबारा हमने प्रेशर डाल के चेक कर लिया। अब हमारे एसी में कहीं पर कोई लीकेज नहीं थी। वैक्यूम कर लिया, आधा घंटे तक वैक्यूम किया। अब इसका गेज निकाल रहे हैं क्योंकि गैस हम प्रॉपर कर चुके हैं। अब हमारा एसी परफेक्ट कूलिंग कर रहा है।